राम राम भाई, सारे भाई आना है। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो गए। भाई सुमित का मेरे पास फोन आया, भाई एक बार ट्रैक्टर लेकर आ जा। ट्राली जो है वही ट्राली ट्राली निकल नहीं रही। और वहां पे मेरे ख्याल दो ट्रैक्टर हैं, एक 5039 और सोनवाड़ा 5050D। तो पता नहीं, दोनों पता निकाल कर देखियो ना, पता नहीं एक तो निकाल कर देखियो, पता नहीं क्या सीन क्रिएट कर रहे हो वहां पे। तो फटाफट से एक बार ट्रैक्टर बाहर निकाल लेते हैं और फिर चलो चलते हैं, लेट्स गो। ये तुमसे दो खरगोश लाग रहे हो ना, इन नटवा एक बार चाल कटवा। ले फोन ले। यू मिंडक सा जोड़ दिया है इसके आगे। ये ड्रामा मिंडक है। अरे भाई मैं चढ़ा हुआ अपने उठा कर तेरी बात तो आगे रख लेगा। ट्राली छोड़ दिले मैं 14 दिन कल्ला काटेगा। यू खरगोश का बच्चा हटते भी नहीं गिरता। ब्लैक में बना रहा देख ले अपना फोन रहे। है। मेरे आपके ने डी बगा तोड़ तो तने दिया हो। अरे टूट गया वो गोली को तेरे तो तुम्हारा बेइज्जती करवा दूंगा। हां मैंने तेरी बेइज्जती करा दी। ईट आग ईट हटा देना। ईट हटावा ईट हट ईट अगले पे यहां कट रही। अरे जा देखा लंबा गुल्ला दे तेन तू लेके दो। ट्रैक्टर महिंद्रा लेकर आओ। महिंद्रा अर्जुन महिंद्रा तो या भारी अर्जुन वाला देखो कल्ला काटेगा भाई ना। तो दोया पर लिखड़ी दोया पर उरेती आई थी। अरे यो केला उरेती ले आया वजह वो कोड़ा पिकअप टूट गया था। यो आगे जाता उठ जा इमिया भाई नु अर्जुन गल देखेंगे हम काट सका। चलो भाई किंग तो बाहर काट दिया ले दो आओ ऊपर, लेकिन अर्जुन ने चेक करेंगे। अर्जुन चल भाई क्यों यार पूरी रेस आन दे पूरी।
लो यार देखो वाह पत्थर उठाइए पत्थर उठा दे खड़े होंगे रिश्मा सपोर्ट रिम में सपोर्ट देखो तो तेल गलवाड़ का रिम में सपोर्ट देख रेस देगा रेस दे लेना ओए रेस दे ले रेस चले पत्थर उठा दे उठा दे ना पड़ेगा उठा दे आओ उठा आ लिया भैया ठीक है मेरे यार तू भी तेरी 5-6 यार आड़े नहीं खड़े रहा खा खो दिया लिपट तड़वा दो आप ले हो गया तो लबा यहाँ की रेस हट मेरे यार पूरी बढ़िया भी इतर सारा हाँ बोली वो पंप पे बात कर कुछ नहीं है ना 14 बैटरी तो बैटरी होगी 5 इज्जत की थी 5 इज्जत की थी ताली करने पड़े पाऊंगे सुमित को उठाने टांग में ट्रैक्टर में जाए ना टांग में नहीं टांग में जाए तो तैयारी अन्य कर हम जावा पड़े भाई आज अपने ट्रैक्टर ने ट्राली चढ़ा दी मैंने इतना ज्यादा छो उठ गया था मेरा सोनू किलकी मारने लग गया नूरा कौन चढ़ दी मेरा यार छो उठ जाए जो कोई चल दूसरा आदमी तो यार बोलो कोई बात नहीं अपने भी यार नुको चढ़ दी नहीं फिर वहाँ छोट कहीं ट्राई ली मैंने यार पेटी का था मैं यार पेटी टूट जाएगी मैं पापा छो होगा यार रहने दे फिर जब ये देखा यार माना बेइज्जती ज्यादा होने लगे फिर वहाँ चाली बुलवा अपना असली बाकी आज छो में कती बड़ी आंगा लुआ था कती ज्यादा दिमाग खराब हो गया था भाई आज और चढ़ाई वीडियो में फिर वही बात यार इतनी दिखती नहीं लेकिन चढ़ाई बहुत ज्यादा है यार और उरे भी खड्डे ज्यादा हो रहे थे यार उरे भी खड्डे ज्यादा हो रहे थे और ओड़े भी ऊपर भी यार ऊपर जाकर अटक जाता अटका क्यों था यार मैं क्लच दबा लो था ताकि म्यूजिक सिस्टम ना टूटा है फिर मैं चल भाई जब इज्जत बेचती बात तो ना हुआ है कुछ भी हुआ है फिर वह चीज़ नहीं देखा करते यार सांस चढ़ यार आदमी के उरे चढ़ दिया ना बाकी इट्टा में यार बोझ भी ज्यादा था ट्राली का छोटी ही है टूटी फूटी ही कोई काउक भी टूट गया ट्राली का बाकी चलते हैं घर पे अभी फाइनली घर पे पहुंच गए टायर का देखो क्या हाल हो रहा यार और मिट्टी मतलब इस टाइप की देखो रेत सा उतर जा ट्रैक्टर के टायर पता है जो मिट्टी पक्की हो ना तो ट्रैक्टर वहां पे ग्रिप अच्छी बना ला है और जहाँ पे मिट्टी रेतली हो ना तो ट्रैक्टर नीचे बैठ जाए तो वहां पे वो सीन हो रहा था
अरे यार जो सोनू वाले ट्रैक्टर के जो टायर है ना, उनकी गुड्डी इतनी पतली पतली है, इतनी इतनी बीगटे की इतनी इतनी, और वो मतलब खड्डे ज़्यादा खुद है। जैसे स्लिप निकालना है ना, तो मिट्टी में जमीन था एकदम, जमीन में एकदम था बैठ जाऊँ वो टायर, तो उनका यो डिसएडवांटेज क्या लो या कुछ भी क्या लो, तो वो गड्ढा ज़्यादा गहरा करता है। और मेरे आने तो पहले उन्होंने ट्राई भी इतनी ज़्यादा ले रखी थी कि भाई यो ट्रैक्टर भी निकाल पाया। हाँ, अगर उन्होंने ट्राई ना ले रखी होती ना, फिर यो निकाल लेंदा। अगर उन्होंने ट्राई ना ले रखी होती फिर यो अकेला निकाल सका था पहली बारी में। हालांकि अभी भी इसने अकेले ने निकाली, लेकिन जब इतनी दिक्कत नहीं आओ अगर उन्होंने ट्राई ना ले रखी होती तो। बाकी इसका देखो क्या हो रहा है यार, म्यूजिक सिस्टम की पेटी का जो यहाँ पर पता नहीं उस साइड एम्प लग रहा है कि उसका, वो भी टूट गया। और जो ये आड़ा है बुफरा आड़ा, ये भी इसका भी काम होया मिल लगा। अब की बात तो सारा सामान भी नया लगाना पड़ेगा इसका। बाकी मैंने बजा के देखी थी बस, तो यार ये नहीं पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही। और एक ये देखो काम मांग है दोबारा, ट्राई इसकी ज़्यादा होगी बेचारे की, इतनी नहीं लेनी थी। कोई नहीं, इसका भी करेंगे कि यार ये इसके डीपर ले गाने। मेरे तो ना बस पूछो ही ना कि सीन चल रहे। बाकी बस यार आज की वीडियो में इतना ही, और कल देखते हैं कोई और स्पेशल वीडियो आपके लिए लेके आते हैं। मिलते हैं उसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।